प्रिया, आप सबको मेरे चैनल पे स्वागत है। आज हम काढ़ा बनाने वाले हैं। चलिए उसकी रेसिपी स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले आपने अगर हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर कर लीजिए, जिससे कि हमारे न्यू वीडियो आपके पास पहले आ सके। सेहतमंद काढ़ा के लिए हमने यहाँ पर 2 तेजपत्ता, दालचीनी, अदरक, तुलसी के पत्ते, लौंग, काली मिर्च और हल्दी यहाँ पर मिश्री के दाने लिए हैं। चलिए काढ़ा की रेसिपी स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर हमने एक सॉसपैन बैठा दिया है और उसमें हम 1 गिलास पानी डालेंगे। पानी थोड़ा सा उबल जाए उसमें हम सारे मसाले ऐड करेंगे। हमने जो मसाले लिए थे उसको हम कूट लेंगे। दालचीनी और लौंग, काली मिर्च दाने को अच्छी तरह से कूट लेंगे। ये हो गया है, हम चलिए उसमें डालते हैं। पानी में थोड़ा सा उबाल आ चुका है, उसमें हम तेजपत्ता और अदरक, अरे हमने जो यहाँ पर मसाले कूट के लिए थे वो सारे मसाले ऐड कर लेंगे और उसमें हम हल्दी पाउडर ऐड करके उसको अच्छी तरह से मिला देंगे। वो जो अच्छी तरह से उबल जाए, हमने यहाँ पर 1 गिलास पानी लिया था, वो जब आधा गिलास पानी हो जाए तब हमारा काढ़ा बन जाएगा। गैस को स्लो मीडियम करके हम यहाँ पर काढ़ा को बनाएं। अब हमारा काढ़ा हो चुका है। हमने इसमें 1 गिलास पानी लिया था और ये आधा गिलास से भी कम हो चुका है। उसमें हम 2 मिश्री के दाने और तुलसी के पत्ते डालकर मिला देंगे और गैस को बंद कर लेंगे। इसको अच्छी तरह से हम मिला देंगे। काढ़ा को हमेशा ऐसे गरम गरम पीना अच्छा होता है। चाय की तरह सिप कर करके काढ़ा को पीजिएगा। चलिए उसको छान लेते हैं। काढ़ा को हम छान लेते हैं। अब हमारा काढ़ा बनकर तैयार है। आप इसको घर पर जरूर ट्राई कीजिएगा, क्योंकि कोरोना के समय पर काढ़ा पीना सेहत के लिए बहुत ही ज़्यादा जरूरी है। इम्यूनिटी सिस्टम को वो बढ़ाता है और आपको ठंडी या सर्दी या खांसी ये सब के लिए भी बहुत अच्छा है। थैंक यू।